हेलो एवरीवन, आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के बाद अगर आप भी सोच में है कि स्पेस तो एक वैक्यूम है, वहाँ पे कोई साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता क्योंकि कोई मीडियम नहीं है, तो ये साउंड कैप्चर कैसे किया गया होगा। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये जो साउंड होता है वो कैप्चर ऐसे नहीं किया जा सकता है। तो पहले जो जितना प्लैनेट्स होता है, उन प्लैनेट का जो एक रेडियो इमर्शन होता है उनको कैप्चर किया जाता है, बाद में जाके उसको साउंड वेव में कन्वर्ट किया जाता है। तो आई होप आपका जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी नहीं क्लियर हुआ तो आप एक काम करिए, कमेंट सेक्शन में जाइए और वहाँ पे आपका जो क्वेश्चंस है या कोई डाउट्स है वहाँ पे कमेंट करिए। और हाँ, इतने मेहनत के बाद गाइज एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। थैंक यू एवरीवन।